नमस्कार दोस्तों, शायद आपको पता नहीं है। ये देखो भाई, नींबू का पेड़ है ये। आपको नींबू भी दिखाई दे रहे होंगे। देखो, नींबू भी दिखाई दे रहे होंगे। दिख रहे हैं नींबू? आपको करना क्या है, 2 नींबू लेने हैं, बीच से काट देने हैं, 4 टुकड़े कर देने हैं एक नींबू के। दोनों नींबू को ऐसे काटना है और उसे 1 गिलास पानी में पकने के लिए रख देना है। जिसको भी भाई, जब वो 1 गिलास पानी आधा रह जाए तो जिसको खांसी, नज़ला, ज़ुकाम या कफ जमा हुआ है छाती में, ऐसे जम जाता है जैसे कि भाई फेविकोल से चिपका दिया हो, तो भाई उस मरीज़ को देना है। तो उसकी छाती का बलगम ऐसे निकलेगा जैसे पानी निकल रहा हो। भाई हमारी वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, पसंद आए तो लाइक कीजिए। देखो भाई, नींबू का ये पेड़ और नींबू भी लगे हुए हैं, देख लो। धन्यवाद।